तो आज की वीडियो में हम कर रहे हैं अनबॉक्सिंग माय फर्स्ट एवर कॉफ़ी मशीन। सो लेट्स गो। ओके, तो ये है लॉर की कॉफ़ी मशीन, लॉर बाय फिलिप्स। अभी ब्लैक फ्राइडे पे सेल लगी थी तो आई गॉट दिस फॉर 60 पाउंड्स इंक्लूडिंग ये कॉफ़ी पॉड्स। देखने में तो अच्छी लग रही है, लेट्स सी कैसी है। ये आई थिंक कॉफ़ी पॉड्स हैं। ओह माय गॉड, ये तो बहुत सारे हैं। ओके, मैं अभी साइड पे रख रही हूँ, मैं आपको एक बाय एक शो करूँगी। तो दिस इज द मशीन। काफ़ी भारी है। चलिए, ओके, इसको साइड पे रखते हैं। ये है सब्लाइम कॉम्पैक्ट। इसमें आई थिंक मिल्क फ्रोथर नहीं है। दिस इज लॉर बरिस्टा सब्लाइम कॉम्पैक्ट। ये कलर है ब्लैक। ये क्या है? ये कुछ है कि अगर आप रजिस्टर करोगे आपको 20 पाउंड का एक्स्ट्रा वाउचर मिलेगा। तो आई थिंक ये आप इनकी कॉफ़ीज़ वगैरह लेने में यूज़ कर सकते हो। ओह माय गॉड, देयर इज एन एक्स्ट्रा पॉट। गॉड, ओके, तो ये मैं साइड पे रखती हूँ, फिर देखते हैं कौन कौन से पॉट्स हैं। एक ये आई थिंक इनका वारंटी कार्ड होगा और है कि कौन कौन सा फ्लेवर क्या क्या अवेलेबल है। इसको साइड पे रखती हूँ। अगेन ये इनका है लॉर लिखा हुआ है यहाँ पे, फिलिप्स बाय फिलिप्स। और ये है कि इसको कैसे मैनुअल है कि कैसे ऑपरेट करना है मशीन को। मैं कभी मैनुअल नहीं पढ़ती, पहले ट्राई करते हैं, उसके बाद फिर देखते हैं अगर कुछ गलत होगा कि मैनुअल में क्या लिखा था। आप कमेंट सेक्शन में बताना कि अगर आप भी वही करते हो। ओके, इसको मैं डेफिनेटली रीयूज करने वाली हूँ, मैं ऐसे बॉक्सेस फेंकती नहीं। ओके, सी तोड़ना दिया वो मैंने। क्वाइट हैवी बट काफी अच्छी है, मतलब कॉम्पैक्ट सी है। कैसे खोलते हैं? बहुत सारी पैकेजिंग है, बहुत सारी। आई नो इनको सेफ रखना होता है बट हाँ ठीक है, रिसाइकल में डाल दूंगी। कुछ वेस्ट तो नहीं होगा या कुछ क्लटर तो नहीं होगा। सारे पे रिसाइकल लिखा हुआ है तो आई एम गोइंग टू रिसाइकल ऑल द पैकिंग। ओके, तो दिस इज इट। अभी देखना पड़ेगा कि कैसे चलती है, तो मैं आपको आती हूँ थोड़ी देर में इसको इंस्टॉल करके और हम फिर कॉफ़ी बनाते हैं। ओह सॉरी, पॉड्स तो दिखाना ही भूल गई। ओके, सो हमारे पास आए हैं ये पॉड्स। ये जो कॉफ़ी मशीन में थे, कॉफ़ी मशीन के साथ थे, प्लस इसके साथ वाउचर था एक। तो ये है डिफरेंट फ्लेवर्स। ये है डबल शॉट्स हैं, डबल एक्सेल है, और ये सिंगल शॉट्स है। और दिस कॉफ़ी मशीन में भूल ही गई बताना कि ये इस पर आप डबल कप रख सकते हो, 2 कप रख सकते हो, या फिर बड़ा वाला 1 कप रख सकते हो। तो ये डबल एक्सेल वो 1 कप के लिए, और ये छोटे वाले अगर 2 छोटे कप्स बनाने हो। इसके बाद अभी हमारे पास आए हैं ये। ये है इंटेंसिटी लिखी हुई है यहाँ पे कि इंटेंसिटी 7। मेरे को नाम इतनी अच्छी मेरी प्रोनाउंसिएशन नहीं है, तो दिस इज इट। ओके, आई थिंक हर किसी के 2-2 पैक्स हैं। हाँ, ये टोटल मैंने मंगाए थे 150। सो इसमें 150 इन टोटल पॉड्स हैं, और इसके साथ ये कॉफ़ी मशीन फ्री थी। सो इट वाज लाइक 150 pods and get coffee machine for free for Black Friday. Okay, so it's espresso, Ultimo,
फोर्जा, आई एम बेसिकली चाय पर्सन, सो अभी थोड़ा सा इंटरेस्ट आया कॉफ़ीज़ में डिफरेंट तरह की, तो मैं बताऊंगी धीरे धीरे कि कौन सी कॉफ़ी किस चीज़ के लिए है। ये वाले वो जो मैं बोल रही थी, ये डबल एक्सप्रेसो वाले डबल एक्सेल हैं। कोलंबिया, नाम बड़े अच्छे हैं इसके। दिस इज़, ये भी डबल एक्सेल वाला है। अगेन सम मोर, और ये है डीकैफिनेटेड वंस। ये आप रात को भी पी सकते हो, आपकी स्लीपलेस नहीं होगी नाइट, अगर आपका मन है पीने का कॉफ़ी। और जो लोग कैफिनेटेड ड्रिंक्स नहीं पी सकते वो भी ये पी सकते हैं। एंड दिस इज़ इंडिया कर्नाटका। सो ओवरऑल आई एम वेरी हैप्पी। इतनी सारी कॉफ़ी। ओके, लेट्स सी कैसी बनती है और लेट्स चेक आउट नाउ। तो मैंने ये सेटअप कर ली है। पानी डालेंगे पीछे वाले कंटेनर में, शायद थोड़ा कम पानी लेके आई मैं। ओके, इसको बंद कर देते हैं अभी। मैंने सारे पॉड इसमें निकाल के रख लिए थे, तो कौन सा बनाए रैंडमली, लेट मी चूज। आई एम वेरी एक्साइटेड एक्चुअली। ओके, दिस इज Profondo and it has strength number 8. Okay. ये है पॉड का, प्लेस कर दिया। और इसमें लिखा हुआ कि रेस्ट्रिटो एक्सप्रेसो लुंगो। आई थिंक ये वाला सबसे छोटा वाला है, तो इसको मैं छोटे वाले को करती हूँ। मशीन को ऑन कर देती हूँ। लेट मी सी अगर कोई बटन वगैरह है। ओके, ये वाला छोटे का बटन है, ये मीडियम, एंड ये डबल एक्सेल का है। मेरे पास छोटे कप्स नहीं थे, बट सो आई एम मेकिंग ओनली 1 कॉफ़ी। Oh, that smells amazing actually. Smelling like a coffee or coffee house. This is like this pod bag, recycling bags with the pod, so that nothing is wasted. इसको ये है pod recycling service. I think आप गूगल पे ढूंढ सकते हो कि कौन सा नियरेस्ट पॉड बैंक है, तो आप वहाँ पे रिसाइकल कर सकते हो। वन मोर थिंग, दिस हैज़ लाइक 19 बार प्रेशर। ये डुअल कैप्सूल रिकॉग्नाइजेशन टेक्नोलॉजी है, और 1 and 2 कप्स बोथ यू कैन मेक इन दिस, एंड फास्ट हीट अप, और बहुत जल्दी बन गया। और इसकी वाटर टैंक की कैपेसिटी है 0.8 लीटर्स। आई एम नॉट श्योर अभी कि कितने कप बना सकते हो एक टाइम में। I'll let you know in comment box. Thank you for watching. Don't forget to like, share and subscribe. मिलते हैं next product के साथ. Bye.